हाय फ्रेंड, मैं मिस्टर आशिक। घर का नुस्खा जिसको खांसी सर्दी हो जाता है उसके लिए है, जो कि अभी बीमारी फैल रहा है कोरोना का। आम बात है ये सब होना, जो कि आप ये घर का नुस्खा बना करके पी सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का हो गया तो आप सही हो सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको कोई गिल्टी फील नहीं होगा, क्या हमको ये है वो है। अभी बारिश समझ ही रहे हो कि मौसम किस विभाग में है, तो हम चलते हैं नुस्खे की तरफ। जिसको खांसी सर्दी हो गया है, नहीं जल्दी भाग रहा है, दवा ले रहे हो नहीं भाग रहा है, उसके लिए लेके आए हैं नुस्खा, ठीक है। नुस्खा है घर का, आपका घर का आंगन में मिल ही जाएगा। ये तुलसी का पत्ता, ठीक है, ये दिख ही रहे हो, तुलसी का पत्ता। तुलसी का पत्ता और आपको मिल जाएगा ये लौंग, देख रहे हो, ये पंसारी की दुकान में मिल जाएगा, ये लौंग मिल जाएगा, ठीक है। सरोटा की दुकान में मिल जाएगा। और ऐसा ही लेना है, एक कांच का या कोई गिलास वगैरह ले लीजिएगा आप, और उसको थोड़ा सा यानी कि कम से कम एक चुटकी तुलसी का पत्ता ले लेना है। तुलसी का पत्ता यानी कि फूल का, जो कि नोक वाला होता है ना, वो लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये देखिए, है ना, टूसा वाला लीजिएगा, बेस्ट। और टूसा वाला लेने के बाद इसको थोड़ा सा पत्ता यानी कि एक चुटकी के बराबर डाल देना है। लौंग अगर पीस के रखोगे तो ठीक है। इसको करीबन 4 दाना लेना है। अपना 4 दाना ये रहा, मिल गया, ठीक है। 4 दाना लेने के बाद इसको पहले पत्ता को पीस लेते हैं, ओके। पत्ता को थोड़ा सा पानी डालना है, हल्का जरा सा, हल्का एकदम पानी डालना है। इसको पीस लेना, हो गया है, हल्का फुल्का है, ठीक है। इसको बारीक से अच्छे तरीके से इसको पीस लेना है। ये देखिए पेस्ट तैयार हो गया है, ठीक है। इसी तरीके से एकदम बारीक पीस देना है। पीस दो या थोड़ा सा इसको साइड कर लो। इसमें लौंग डाल दो 4 पीस, ठीक है, ज़्यादा नहीं डालना है। फिर इसको हल्का हल्का एकदम बारीक बारीक से पीस दो। देखिए इसको महीन कर लो, देखिए पिसा, इसको अच्छे ढंग से महीन हो गया है, ठीक है। तना तना सा है, उसको रहने दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं उससे। और दोनों को मिक्स कर दीजिए। दोनों को मिक्स करने के बाद आपको ये 2 टाइम लेना है, ठीक है। ये 2 टाइम का पेस्ट बन गया। छोटा छोटा बना लेना है, इसको आधा आधा भाग में कर लेना है इसको, ठीक है। इसको खाना खाने के बाद लेना है इसको, यानी कि खाना खाने के बाद कम से कम 5 से 10 मिनट रेस्ट कर लीजिएगा। फिर इसको हाफ इसका पी लीजिएगा, ठीक है। ये है कि ये आपको 4 टाइम लेना है, 2 टाइम का बन गया और 2 टाइम को बना लीजिएगा, ठीक है, अच्छे ढंग से। और ये हो गया आपका खांसी सर्दी का नुस्खा, ठीक है। ऑल द बेस्ट। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा। उससे क्या होता है,